हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द माय यूट्यूब चैनल। फाइनली का देखते आज हमारे पास आई थी एक्टिवा और इसमें ये प्रॉब्लम था कि इसका जो गेयर बॉक्स है चल रहा था स्पीड में, स्लो करने पे इसका जो था अंदर से आवाज़ आ रहा था। ये अपना होंडा एक्टिवा 110 है, ओल्ड मॉडल। तो हम आपको दिखाते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या था। होंडा एक्टिवा 110 ओल्ड मॉडल है, तो अभी हम आपको चालू करके दिखाते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है गेयर बॉक्स में। चालू कर गाड़ी। आवाज़ कर रहा है, तो इसका जो प्रॉब्लम है आपको यही प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो अभी हम पहले खोलेंगे, क्लच खोलेंगे, टायर खोलेंगे, फिर इसके बाद जो अंदर का है दस्ता खोल के फिर इसको आपको दिखाते हैं। हमने देखा कि कैसे आवाज़ कर रहा था, तो अभी हम क्या करेंगे, इसका जो गेयर बॉक्स है अभी खोलेंगे और खोल कर फिर देखते हैं। अगर वो अच्छा होएगा तो होएगा, नहीं तो क्या करेंगे उसके जगह पे न्यू डाल देंगे, क्योंकि ज़्यादातर वो रिपेयर में होता है, उसको नया डालते हैं। अभी खोलते हैं, फिर खोल के देखते हैं। तो देख सकते हैं अभी जितना इसमें 8 का बोल्ट इधर दिख रहा है, अभी हमने सब 8 का बोल्ट खोल दिया है। अब खोलने के बाद इस कवर को खींचेंगे इसे, ये बाहर आएगा। ये देख सकते हैं ये अपना कवर बाहर आ गया। अब अपना देख सकते हैं ये 22 का नट और ये अपना 19 का नट। तो इसको जानते हैं, इसको खोलने के लिए अपने को ये देख रहे हैं ये कैंची को ऐसे फंसाया जाता है, लोगों को फंसा के और इसमें 19 का गोटी लगा के ये वाला ऐसे, और फिर ये अपना कनेक्शन लगा के और लेफ्ट साइड में दबाते हैं तो खुल जाता है। ये तो हमारा खुला हुआ है, देख सकते हैं। ये अपना 22 का जो है, इधर क्या करते हैं अपना छोटा जो प्लग पाना आता है इसमें इधर लगा हुआ है, ये देख सकते हैं ऐसे लगा कर, और जब अपना 22 का गोटी वो लगा के कनेक्शन लगा के और इसको भी खोल के ले लेते हैं। ये हम ढीला कर लिए क्योंकि अकेले हम, तो तकलीफ होगी एक में। अपना कवर बाहर आ गया, ये भी अपना बाहर आ गया। इसको खुल्ली बोलते हैं। ये अपना फैन था वो, ये अपना तवा, ये अपना बेल्ट तो गया हुआ दिख रहा है। तो ये देख सकते हैं वेरिएटर अपना, ये गोटी है अपना क्लच का गोटी, ये वेरिएटर गोटी कटा हुआ है, इसको हम लोग काजू बोलते हैं। ये देख सकते हैं रहता है, अभी हो गया। अब हम क्या करेंगे, अपना गियर बॉक्स खोलने के लिए देखते हैं 10 का नट दिख रहा है जो, ये सबको खोलेंगे। अब ये नहीं, ये अपना गियर ऑयल निकालने के लिए, ये नहीं खोलेंगे, ये खोलेंगे क्या, इधर से खोल के अपना जो है गियर बॉक्स को, इधर से भी शायद 2 बोल्ट रहता है, देख सकते हैं इधर इधर बोल्ट नट वेट तो नहीं है। तो देख सकते हैं इधर जितना ये 10 का है ये खोल लेंगे, ये अंदर भी रहता है, देख लीजिए इधर ये सब खोल के फिर गियर बॉक्स का जो इधर से ऐसा निकाल लेंगे। तो गियर बॉक्स बोलते हैं इसको ही अपने को। अभी हम खोलेंगे 10 के टी से इसको, देखते ये हमारा 10 का टी है और हम इसको खोलेंगे। अभी इतना है ये सब, इस सबको खोल के ले लेंगे। तो देख सकते हैं हमने सब जितना भी 10 का बोल्ट हमने खोल लिया। अब इसको देख सकते आराम से बाहर ले लेंगे। देख सकते हैं इसी गिर रहा है, अपनी अपना गियर ऑयल है। देखते ये अपना गियर ऑयल है। देख सकते ये अपना गियर बॉक्स बाहर आ गया, ये देख सकते
बेयरिंग में प्ले अपना ये देख सकते हैं, ये कुछ ज़्यादा ही प्ले है, इतना प्ले नहीं रहता है। बेयरिंग जो अपना है वो बेयरिंग ख़राब है, तो हमको कस्टमर ने नया ला के दिया है पूरा गियर बॉक्स ही, तो हम गियर बॉक्स ही चेंज करेंगे, इसको रिपेयरिंग नहीं करना है। तो अभी हम दिखाते हैं कौन सा वाला गियर बॉक्स डालने का है, जितना है सब चेंज करके न्यू डालने का है। इतना ज़्यादा प्ले है, उसके बाद जो बेयरिंग था अपना गियर बॉक्स आवाज़ कर रहा था, ये बेयरिंग में ही रहता है, वो बेयरिंग जो अपना ख़राब हो गया। देख सकते कितना ज़्यादा ये प्ले है। इसके वजह से जो अपना रेस ले रहे थे स्पीड में, तो ये आवाज़ कर रहा था। तो अभी इसको यहाँ से ठोकेंगे तो ये देख सकते हैं अपना बाहर आ गया, बाहर आ गया। ये देख सकते बेयरिंग में प्ले है पूरा। सबसे पहले वो टायर लेके निकला, इसके वजह से पूरा आवाज़ कर रहे, देखते कैसे हिल रहा है। तो हमें तो इसको रिपेयरिंग करना नहीं है, हमें कस्टमर बोला है कि हमको न्यू डालना है, तो हम न्यू डाल देंगे। लेकिन जो प्रॉब्लम था देख सकते बेयरिंग में ही था, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है, आपने देखा, हमें दिखाया। देख सकते कस्टमर ने हमें ला के दिया है ये, तो अभी हम इसको फाड़ के और फिर अंदर से निकाल के आपको दिखाते हैं। और फिर हमको ये न्यू वाला ही लगाना है, क्योंकि जूना वाला कैंसिल होगा, क्योंकि इसका तीनों बेयरिंग जो है ख़राब हो गया है। तो कस्टमर बोला जान दो, न्यू डाल दो, तो हम उसकी जगह पे न्यू वाला डालेंगे। ठीक है, ये अपना न्यू वाला है जो ला के दिया है, ये अपना गियर है। इसमें अपना पुल्ली रहता है, और ये जो गियर है अपना, ये अपना टायर वाला है, देख सकते हैं। ये दिख रहा है, देख सकते हैं केमिकल है, ये देखते हैं पैकिंग में खुला हुआ नहीं है। ये जो दिख रहा है ये कुछ केमिकल है, देख सकते पूरा पैक है, देख सकते खुला नहीं है, ये भी खुला हुआ नहीं है, ये भी पैक है, देख सकते खुला नहीं है। तीनों पैकिंग है, खुला नहीं है। ऐसा जो दिख रहा है कुछ लगाया हुआ उसके ऊपर। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको पैक करके लेंगे, इसमें लगा के अभी दिखाते हैं इसको लगाते कैसे है। अपना ये जो बेयरिंग है उसको अलग से लगाना पड़ता है, क्योंकि अपना गियर बॉक्स में साथ में नहीं आता है, तो उसको लगाना पड़ता है अपने पास से। जितना हमने लगा दिया है, और उसमें अभी जो इसको ग्रीस भरेंगे। अभी हम इसको फिट भी कर दिया है, जिससे छोटा वाला नीचे है या ऊपर से रहता है, फिर इसको ऊपर से अलग अलग खांचे में बेयरिंग जो है छोटा में उसमें फिक्स करते, जिससे हमारा वर्क कर रहा है। अब हम उसको इसमें फिट करेंगे अच्छे से। देखते हो खांचे में रहेगा, बैठेगा, तो बैठ गया। अब हम 10 का जितना उसका बोल्ट था लगा के टाइट कर लेंगे। कर रहा है वर्क, ये देखते हो वर्क भी बराबर कर रहा है। और इधर भी देख सकते हैं, जैसा ही बराबर प्ले भी उतना नहीं है, ये देख सकते प्ले भी नहीं है। अब हम 10 का जितना बोल्ट था लगा के टाइट कर लेंगे। आप लोग देख सकते हैं हमारे ये गियर बॉक्स लग गया, देख सकते हैं ये वाला। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये हम क्लीन करके ले लिए, क्लीन कर रहे हैं। ये हमारा
पॉलिश मार लेंगे। गियर बॉक्स भी लग होगा तैयार, क्लच भी बैठा लिया है। अब जैसे टायर घस के और फिर इसको भी लगा लेंगे, फिर चालू करके देखेंगे कि इसका जो प्रॉब्लम था सॉल्व हुआ कि नहीं। तो देख रहे हैं हम गियर बॉक्स में ऑयल डाल देंगे, ये नया ऑयल। अब इसमें हम ये जो गियर ऑयल है अपना, देखते बोल्ट खोले इसके अंदर पूरा डाल देंगे। ये अपना 120 ml आता है, इसको डाल के और फिर अभी चालू करके फिर देखेंगे जिसका साउंड का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। पहले हम ये गियर ऑयल डाल लेंगे। देखते हैं हमारा सब पैक हो गया, टायर वेयर लगा के सब पैक कर लिए। अब चालू करके देखेंगे। ये चला के ला दिया। अभी जो इसका प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया।
इसमें जो गेयर बॉक्स का प्रॉब्लम था वो देखे आपने कि उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो वीडियो कैसी लगी आपको, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें, और हाँ जाते हैं चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।